हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। और ये आप देख सकते हैं वॉल फैन किस तरह फिटिंग किया जाता है। तो सबसे पहले इसका जाली लगा दिया गया था और इसके ऊपर जो चकने नट लगते हैं वो भी लगा दिया गया है। थोड़ी बहुत धूल मिट्टी होती है, उसको सफाई कर लेना बेहतर होता है। तो और अच्छे से चकने नट टाइट किया जा रहा है। अब जो है इसके ऊपर पंखा लगना बाकी रह गया था, अभी वो भी लगाया जा रहा है। पंखे लगने के बाद इसके ऊपर एक चकनेट नट और लगेंगे, एक छोटा सा, उसको भी लगा दिया जाएगा। और ये आप देख रहे होंगे कि चकनेट नट भी लग चुके हैं इसके अंदर। इसे भी बहुत बढ़िया तरीके से टाइट किया जाता है, कहीं बाद में खुल ना जाए, इसके वजह से टाइट बहुत अच्छे से किया जाता है। तो ये लग कर के तैयार हो चुका है। अब जो है ये वॉल फैन का टेस्टिंग करेंगे। टेस्टिंग करने के लिए 220 करंट चाहिए। तो इस सॉकेट में हमने प्लग लगा दिया है और ये देख सकते हैं आप, स्टार्ट हो गई है एकदम बढ़िया तरीके से, फुल स्पीड में। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और इसी तरह की वीडियो और भी देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, और दोस्तों में भी आप शेयर कर सकते हैं और उन्हें भी बता सकते हैं। आप हमारा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।